दोस्तों हमारे एक सब्सक्राइबर ने एक वीडियो भेजा है, देखिए। खटखट हुआ और तुरंत रेड लाइट जल गई। ओके, प्रॉब्लम बहुत एकदम छोटी सी है, इसको कोई भी सॉल्व कर सकता है। थोड़ा सा टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ से दोनों स्क्रू निकालना है, फ्रंट कवर ऊपर कीजिए, इसको निकाल देना है। मैं इसमें जस्ट आपको ये बता रहा हूँ कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है। ये देखिए है इनकोडर का केबल। इनकोडर सेंसर को ये पावर देता है, ठीक है। इनकोडर केबल का जो पावर है वो आता है यहाँ पे केबल मदरबोर्ड में, ठीक। इनकोडर सेंसर का काम इतना ही है, कैरेज को बताना कि भाई तू अपने रास्ते पे जा और वापस से घर पे आ जा, बस सीधा देसी भाषा में। अगर ये केबल काम नहीं करेगा, कहीं भी कटा फटा है, तो यही दिक्कत आती है। सही से नहीं लगा तो भी यही दिक्कत आएगी। ओके, सिंपली आपको ये पतला वाला केबल चेंज कर देना है। इसमें दो केबल होते हैं, एक तो होता है हेड का जो कि ऑलरेडी एप्सन कट करके देता है उसमें से, और एक होता है इनकोडर का। इनकोडर सेंसर का केबल आपको ऑनलाइन बहुत सस्ते में मिल जाएगा, 100-150 रुपये में मिल जाएगा। आप कहीं से भी बाय कर सकते हो। जस्ट आपको गूगल में इनकोडर केबल डालना है और प्रिंटर का मॉडल आगे डालना है, ये पतला वाला केबल। आप इजीली इसको चेंज कर सकते हो। मैं जल्दी ही एक वीडियो इसका रिप्लेसमेंट का आपको डाल दूँगा। इससे आपको रिप्लेसमेंट करने में बहुत आसानी होगी। एकदम सिंपल वे में स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा A to Z बता दूँगा। ओके, तो अगर आपके प्रिंटर में ऐसा खटखट की आवाज़ आ रही है और इमीडिएटली एरर आ रहा है, तो ध्यान रहे आपका इनकोडर सेंसर या इनकोडर केबल काम नहीं कर रहा है। बस छोटा सा वीडियो था, बहुत काम का है। अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।